कड़ी धूप में सूखते गुलमोहर के पौधे को एक छोटी चिड़िया रोज पानी लाकर बचाती है। धीरे धीरे पौधा बड़ा पेड़ बनता है, फूल खिलते हैं और चिड़िया वहीं घोंसला बनाकर अंडे देती है। एक दिन पास से गुजरती गाड़ी पेड़ से टकरा जाती है। पेड़ गिरता है, अंडे टूट जाते हैं। दुखी चिड़िया उड़ने लगती है। लेकिन कुछ ही दिन बाद वहीं एक नया पौधा उगता है। वो रुकती है, देखती है और फिर मुस्कुरा देती है।